मैं हूँ सब सब्जियों का राजा, मैं बजा दूंगा बेटे आज तेरा बाजा। वरना तेरे को डर नहीं लगता? अंडा बेटे कभी डरता नहीं, डरा देता है। चल तो बेटे देखते हैं किसमें है कितना दम। हाँ देखते हैं। मैं आलू हूँ, मुझे पसंद करने वाले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि मेरी इज्जत का सवाल है। मैं अंडा हूँ, मुझे पसंद करने वाले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी भी इज्जत का सवाल है। मैं बेटे सब सब्जियों का राजा हूँ और तू बता। मैं सब अंडों का बादशाह हूँ। अच्छा तो बेटे तू ये बता तू कहाँ से आता है? मेरी बेटे खेती करनी पड़ती है जब मैं जमीन में से निकलता हूँ। और तू बता अपनी? मैं तो बेटे मुर्गी माँ के पेट से आता हूँ, इसीलिए कुछ लोग यार मेरे आमलेट को पसंद नहीं करते हैं। मेरी सब्जी तो बेटे सब दबा के खाते हैं, मगर आलू भाई सबसे ज्यादा लोग तो मुझे ही पसंद करते हैं। चल तो बेटे देख लेते हैं गाइस, कमेंट करके बताओ आप किसको पसंद करते हो।